देखो भाई, ये लड़की इससे एड्रेस पूछती है और वो बंदा डॉगी पकड़ा हुआ बैठा होता है। तो ये बंदा आता है, उसको रख देता है डॉगी के नाम पर, डॉगी लेकर चला जाता है। ये लड़की एड्रेस पूछती है, ऐसे जाने लगती है। जैसे ही ये बंदा देखता है अपने डॉगी की तरफ, से फिर देखते क्या होता है कि ओ भाई देख गया, ओ इतना छोटा डॉगी कैसे हो गया, ओ भाई देखो मजा आने वाला। ये लो भाई, बहुत फनी है पूरा। देखो और देखो क्या होता है। वो वीडियो को लाइक करो, चैनल सब्सक्राइब कर दो। डॉगी बदल दे सकता, छोटा डॉगी कैसे हो गया भाई, जादू का जादू। जादू जादू, और रोने से कुछ नहीं होता भाई, देख कहाँ पर है।